प्रभु का नाम लेना है। बॉडी लूज, लंबी सांस लेंगे आप, छोड़ो। वाहिगुरु, वाहिगुरु। बस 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 बस, दोनों बाजू सीधी। राम से प्रभु का नाम। ठीक है, लंबी सांस छोड़ेंगे। वाहिगुरु, वाहिगुरु, वाहिगुरु। फिर लंबी सांस छोड़ेंगे छोड़ेंगे। लो, कौन सा कंधा है? वाहिगुरु बोलेंगे आप। लूज लूज लूज, लंबी सांस छोड़ो। वाहिगुरु। लंबी सांस छोड़ो। यस, वेरी गुड। बैठेंगे आप, बैठेंगे बैठेंगे आप। छोड़ो छोड़ो। यस, ये लंबी सांस छोड़ो छोड़ो। यस, इधर का कान देंगे मेरे को, ऐसे करेंगे इसको। लूज छोड़ेंगे बॉडी आप। चलो, दर्द चेक करो बीबी जी, दर्द देखो, दर्द चेक करो। पैन मिल गया है ना? एक मिनट आराम से देखो। ਹੁਣ देख, दर्द ठीक हो गया ना? कहाँ चेक मोटा तो नहीं होया? थोड़ा सा ना मत हो जाए। और इन्हें तो मसल स्टिफनेस है ना, पहले किन्ने दिन तो दर्द महीने हो गए? 2 महीने 2 महीने का पेन हो, मसल स्टिफ हो जाता हो। और इन्हें कुछ नहीं करना है, जस्ट हाँ अच्छा मसल का। हाँ, इन्हें मसल लानी चाहिए, ताकि मार्च नहीं करनी चाहिए। बहुत सारे लोग मार्च करते हैं, वीडियो नहीं डालते। मार्च लिम्फ भी ठीक होंगी है, जो एक्सैस जो रोज मिली जी ना, पर रोज मिली जाने तो उत्थे गड़बड़ हो जाती है, मसल खराब हो जाता है। दिन च 2-3 बार जाके मसल जाता हाँ, हुण देखो दर्द हट गया ना? हाँ हुण तो नहीं होया? चेक कर दोबारा चेक कर। लेट के देखो, हाँ, लेट के देख। हाँ जी। वाह जी। रोटी पानी लगा के देख लेंगे, वो भी देख लेंगे कितना है। वो तो कर ले दे काम तो। हाँ, यस, गुड वन। हाँ, उठ के देखो। थोड़ा चाहिए, तो नहीं होया? हल्का चाहिए। हल्का जाइए, बाहर देख हट गया, बाहर हट गया ना? तो नहीं होया? ऐसे ज्यादा दर्द करता हैं? यानी है तो सेक का निकली यार। करना सिखा